अभी मैं आपको दिखाता हूँ बारिश। ये देखिए मतलब कितना ठंडा ठंडा। हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे आप सभी। आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। तो दोस्तों मतलब आज 16 मार्च और 16 मार्च को भी बारिश हो रही है। मतलब गर्मी के दिनों में भी बारिश हो रही है दोस्तों। बहुत ही ठंडा वातावरण है। थोड़ी बाहर तो बहुत ठंड लग रही है, मतलब थोड़ी तो ठंड लग रही है। और अभी मैंने मतलब ये देख सकते हैं दूध गर्म करने को रख दिया है गैस के ऊपर, क्योंकि घर पे ना यार अकेले रहता हूँ ना, इसीलिए मतलब।